नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कोडी स्टार सिरप के बारे में। कोडी स्टार सिरप ड्राई काज के लिए होता है। इसमें मिले हुए साल्ट के बारे में बात करें तो जैसे कि आप देख सकते हैं, कोडीन फास्फेट एंड क्लोरोफेनामीन मिटाइलिक सिरप इसमें यूज है। अगर इसके इस्तेमाल के लिए बात करें तो यह आप सुबह 5 ml खाना खाने के बाद और शाम को 5 ml खाना खाने के बाद ले सकते हैं।